मतलब छोटा शिबू तो छोटा सा शिबू है क्या ये देख क्या बात हो गया फ्लाइट मोड में आ गया सिम्बा तो फ्लाइट मोड में ये तो चल रहा है यार अरे ये देखो अरे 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 बाप रे चलता नहीं क्या ठीक से ऐसे ही चलता है देखो बैठ रहा अरे अरे बाप रे क्या है सिम्बा हाँ नया बेटू आया है आज घर पे अरे तुमको अच्छा नहीं लग रहा क्या बुरा लग रहा है तुम्हें कि एक और बेटू आ गया ये देखो ये देखो तुमसे बोल रहा है बेटू लव यू अरे बाप रे पलट गया भाई ओ भाई ओ भाई ये तो भाग रहे हैं अरे भाई गली रूफ चल नहीं रहा क्या? ऐसे ही चलता है ये बैठ के देखो, अभी कुछ देर बाद उसका पैर फिर सीधा होगा। वो देखो। ओ भाई वो अपने आप पलट के सीधा होता है ये देखो शिबू शिबू का अरे खेलो बेटू क्या है? तुम्हारे लिए तो आया है ये तुम्हारा छोटा सा दोस्त आया है अरे बाप रे क्या होता है इसको पलट जाता है देखो डर गए क्या यार कहाँ कहाँ जा रहे हो? ये देखो खेलो ये उसके साथ, खेलो। तुमको बोला तो बड़े भैया हो तुम बिग ब्रदर हो बिग ब्रदर भाग रहे हो सिम्बा अच्छा देखो अच्छा अच्छा ठीक है एक बात बोलती हूँ ये जो आवाज कर रहा है ना इसकी वजह से ये डर रहा है हाँ, पास में करो तो। ये देखो ये मेरा बेटा है ये मेरा शिबू है छोटू सा मेरा प्यारा सा बेटा है क्या ये देखो उसके पास रखो। किसी चीज में अगर तो उधर ले जाना पड़ता है नहीं। ये ले जाओ अच्छा ये ले जाओ खेलो तो तुम्हारे साथ खेलने के लिए आया बेटू ये जाओ ले जाओ ये लो लो इसको खेलो तुमको अच्छा नहीं लगा कि मुझे ऐसा कोई और आ जाए तुम्हें सबसे ज्यादा ये लग रहा होगा कि शायद इसको क्या करेंगे लोग सिम्बा ये लो ये देखो ये मैं इसको लेके जा रही हूँ ये मेरा बेटू है ना ये मेरा बेटू अरे मेरा बेटू मुआ, मुआ। ये देखो मुआ, मुआ। सिम्बा ये है। मेरा बेटू है ये मेरा बेटू है ये मेरा शिबू है तुम कौन हो तुम मेरे बेटू नहीं हो तुम मेरे बेटू ये मेरा बेटू ये मेरा बेटू ये देखो बाहर कर लो बाहर कर लो इसको ये लो बाहर गए हैं ना जी। संभाल। काम कर रहे हो। चला है देखो तुम्हारे साथ खेलेगा ये देखो तुमको देख रहा है कैसे ओ अरे खेलो उसके साथ। तो कूद रहा है इसी तरह तुम चलते तो छोटे से थे। हाँ ऐसे गुल्लू गुल्लू थे वैसे तुम भी ऐसे पलट जाते थे चलते चलते उधर पड़ते थे तुम बैठो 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 पहले कैसे भाग रहे हो? ये इसको क्या करोगे वो गए अपना, वो ले ले। वो अपने वाला दोस्त
काटते इसके हैं साथ बस। नहीं खेलना, बस इसको प्यार करते हो तुम।